Good morning, students. So we continue our chapter. Chapter 2, we are not afraid to die if we can all be together. So yesterday we have read that the weather is continued to be bad even on the New Year's Day also. They celebrated the Christmas in spite of rough weather, and the weather continued to be bad even on the New Year's Day also. Then the author shared the experience on 2nd January. And the waves were really huge and endless. Big waves came rolling towards them. Okay, and the wind is simply screamed, is very horrible. Winds, a very huge waves should be there. And on 2nd January also, they faces a very horrible condition. Now let us see what happened next. They attempt to slow down the boat by dropping the storm zip. अब उस बोट को और स्लो करने के लिए उसकी स्पीड को, क्योंकि just because of high waves it becomes more worst. And condition, and they try to attempt to slow down the boat with the storm zip. Zip जो जिससे कि उसको sail out किया जाता है boat को, तो वो zip जो है उसकी उससे उसको चलाने की कोशिश करते हैं. And they carry out life raft drill and prepare themselves for the worst case scenario by donning life jackets and oil skins. अब वो अपने आप को protect करने के लिए, जैसा कि इन्होंने they put each and everything for their precautions to save their life. Like life jackets, oil skins, oil, and that life boat, and that rope also, that is called the lifeline in this. The rope is called the lifeline in this chapter. Lifeline means rope. Okay, तो वो अपना life jacket पहन लेते हैं, अपने skin को पूरा oil कर लेते हैं, जिससे कि oil लगाने के बाद में वो उसमें drowning नहीं, उसमें डूबेंगे नहीं. Okay, so all the preparation should be made by them. Just to protect themselves. Okay, so later in the evening, a perfectly vertical huge tremendous wave hits the deck of the boat, throwing the narrator off the boat. Okay, kya hua us din, kyunki condition aur zyada worst hoti ja rahi thi, sea journey jo thi unki aur zyada, unka experience bahut horrible hota ja raha tha. Waves jo thi wo aur zyada huge and tremendous ho gayi thi, jinhone ek itni huge waves aa rahi thi uski wajah se unka boat ka jo deck tha, aage ka jo portion tha, वो हिट हुआ उससे कि द डैक ऑफ द बोट थ्रोइंग द उसे टकराने के बाद में नरेटर एकदम से जंप करके गिर जाते हैं और उससे उनको थोड़ी इंजर्ड ही गेट इंजर्ड एंड ही एक्सेप्ट इज अप्रोचिंग डेथ एंड बिगेन्स टू लूज कॉन्शियसनेस. वो उन्हें ऐसा लगता है कि वो फेंट हो रहे हैं या अनकॉन्शियस हो रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि उनका डेथ, इनका जो है एंड ऑफ द डे, उनका होने वाला एंड ऑफ द लाइफ, उनकी उनका आने वाला, उनको सामने अपने डेथ नज़र आ रही है उनकी, कि लाइक दिस ही कांट सर्वाइव. एंड द बोट इज़ जस्ट अबाउट टू ओवरटर्न व्हेन अनदर ह्यूज वेव्स कम्स एंड टर्न्स इट राइट बैक. और उस ह्यूज वेव्स की वजह से बोट जो है यू टर्न ओवरटर्न करने लगती है, लेकिन फिर से एक वेव्स आती है जिससे कि बोट जो है फिर से राइट हो जाती, राइट बैक फिर से स्ट्रेट हो जाती जिधर उनको जाना होता है उस पोजीशन में. एंड द नरेटर जस्ट बिकॉज ऑफ ह्यूज वेव्स द बोट इज शेकिंग एंड द नरेटर ग्रैब्स द गार्ड रेल्स एंड सेल्स इनटू द बोट्स मेन बूम. अब नरेटर जो है वो गार्ड से जो है वो ग्रैब करता है, मतलब उनसे कैच करता है सेल्स जो हैं और उनकी हेल्प करने के लिए, साथ साथ बोट को जल्दी से उस तूफान से बाहर निकालने के लिए उसको सेल आउट करते हैं. और इस वक्त जो नरेटर है उसको बहुत ही गॉट इंजर्ड इन हिज रिब्स एंड माउथ. ओके, रियलाइजिंग दैट द शिप हैड वाटर इन इट्स लोअर पार्ट. और क्योंकि वो उसका डेक जो है डैमेज हो चुका है ह्यूज वेव्स की वजह से, तो शिप में क्या हुआ जो है पानी आने लग गया है. वाटर वाटर एंड वाटर इज एवरीवेयर एट दैट टाइम, एट दैट मोमेंट. सो जस्ट बिकॉज द डैमेज इन द बोट, the ship is filled in that water and he instructs Mary to take the wheel while Larry and Herb pump out the water. अब यहाँ इन्होंने एक दूसरे की हेल्प करने के लिए बहुत एक्टिव हो गए थे सारे, एक दूसरे को बचाने के लिए, क्योंकि एज द चैप्टर द नेम ऑफ द चैप्टर सजेस्ट अस दैट वी आर नॉट अफ्रेड टू डाई इफ वी ऑल बी टुगेदर. ओके, तो अब वो मैरी को कहते हैं, मैरी मीन्स उनकी जो द वाइफ ऑफ नरेटर, उसको कहते हैं कि तुम इसका बोट का व्हील जो है उसको हैंडल करोगी एंड जो लैरी और हर्ब जो हैं जो उनके हेल्पर्स हैं वो इस पानी को बाहर निकालने में पंप आउट दी वाटर उसको पानी को बाहर निकालने में उनकी हेल्प करेंगे. ओके, तो इस तरह से ये सब मिलकर पूरे एफर्ट्स लगा रहे हैं अपने उस स्टॉर्म से बचने के लिए. एंड ही चेक्स ऑन द चिल्ड्रेन इन देयर कैबिन वेयर स्यू इन्फॉर्म्स हिम अबाउट अ बम्प ऑन हर हेड टू विच ही डजंट पे मच अटेंशन.
अब जब वो एक उस बोट में, जैसा मैंने आपको बताया था कि एक कैबिन बना हुआ, एक छोटा रूम भी है वहाँ पर जिसमें कि बच्चे सेफली वहाँ रह सकें, तो ये सारा जब काम हो रहा है, हेल्पर्स जब पानी बाहर निकाल रहे हैं, मैरी जो है वो व्हील को कंट्रोल कर रही है, उसको हैंडल कर रही है, तो नरेटर जो है अपने बच्चों को संभालने कैबिन में जब जाते हैं, तो स्यू स्यू मीन सुजैन जो है उसको वो जाकर देखते, तो स्यू उनको इन्फॉर्म करता है कि उसको एकदम से वेव से टकराने की वजह से बोट में एकदम से वो अपना बैलेंस खो जाते हैं, वो सुजैन जो होते हैं वो गिर जाते हैं, और गिरने से उनके सर पे एक बम्प हो जाता है, मतलब उनको इंजर्ड हो जाते हैं वो, उनको टकराने से उनके लग जाती है सर पे सुजैन के। सुजैन ऑल्सो हर्ट एंड हैव अ बम्प ऑन हर हेड, उसके सुजैन के सर पे, उनकी डॉटर जो है उसके सर पे चोट आती है और उनके इसके स्वेलिंग की वजह से बम्प हो जाता है, एंड हर हेड टू विच ही डजेंट पे मच एट, लेकिन इस वक्त वो उसके फादर जो हैं इस तरफ ज़्यादा उसके तरफ ध्यान नहीं दे पाते, क्योंकि इस वक्त उनको सबकी सबको प्रोटेक्ट करना है, सबको बचाना है इस प्रॉब्लम से। सो द नरेटर बिगेन्स वाटर प्रूफिंग दी गैपिंग होल्स एंड मोस्ट ऑफ द वाटर नाउ डेविएटेड टू दिस साइड। अब नरेटर ने और क्या एफर्ट्स किए, वाइल मैरी इज कंट्रोलिंग द हैंडल ऑफ द वी ऑफ द बोट, एंड दैट लैरी एंड हर्ब वर पम्पिंग आउट द वाटर फ्रॉम द बोट, एंड नरेटर वॉज गैपिंग द होल्स। ओके, वो जहाँ जहाँ भी होल हुए हैं बोट में, जहाँ से पानी अंदर आ रहा था उन होल्स को बंद करने में लगा है, कारपेट से या जिस जो भी चीज़ उसे मिल रही है उस वक्त वो उन सारे होल्स को बंद करने में लगा हुआ है, जिससे कि पानी अंदर आना बंद हो जाए। हाउएवर देयर हैंड पम्प्स ब्लॉक ड्यू टू डेब्रीज एंड द इलेक्ट्रिक पम्प गेट्स शॉर्ट सर्किटेड। लेकिन वो उनके पास में कुछ दो मोटर्स भी थी, तो उनको भी इलेक्ट्रिक पम्प जो कि है, जैसा कि पानी को बाहर निकालने के लिए उन्होंने इलेक्ट्रिक पम्प भी अपने साथ रखे थे कि इन केस अगर पानी आ जाता है तो कैसे करेंगे, लेकिन उनके जो हैंड पम्प होते हैं वो भी ब्लॉक हो जाते हैं, और इलेक्ट्रिक पम्प जब वो यूज़ करते हैं तो वो भी शॉर्ट सर्किट हो जाता है। ओके, सो फॉर्चुनेटली ही फाउंड्स अ स्पेयर इलेक्ट्रिक पम्प एंड कनेक्ट्स इट टू एन आउट पाइप इन ऑर्डर टू ड्रेन आउट दी वाटर। अब उनके पास एक स्पेयर इलेक्ट्रिक पम्प और होता है, उसको वो कनेक्ट करते हैं और पानी को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। सो लेट अस सी व्हाट हैपन नेक्स्ट।